हेलो एवरीवन, आज हम सीखेंगे डोमेस्टिक एनिमल्स नेम। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। COW काउ, GOAT गोट, HORSE हॉर्स, DONKEY donkey, SHEEP sheep, HEN hen, DUCK duck, CAT cat, DOG dog, CAMEL camel, BUFFALO buffalo, OX ox। तो ये कुछ एनिमल्स नेम है जो हम बच्चों को लर्न कराते हैं LKG UKG क्लासेस में, और इससे रिलेटेड कुछ वर्कशीट भी हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए देखते हैं वर्कशीट। तो हमारी फर्स्ट वर्कशीट है मैच द फॉलोइंग। एक साइड में एनिमल्स दिए हैं और एक साइड में उनके नेम्स दिए हैं। तो बच्चों को पिक्चर देख के और उनके नेम यहाँ पर फाइंड आउट करने हैं। तो फर्स्ट वन इज़ बफेलो। बफेलो की स्पेलिंग कहाँ है? ये BUFFALO। नेक्स्ट गॉट। गॉट की स्पेलिंग ढूंढेंगे बच्चे। गॉट, डॉग, कैट, hen and sheep. और नेक्स्ट वर्कशीट इज मैचिंग। अगेन मैचिंग मैंने दी है, लेकिन पहले पिक्चर फॉर्म में मैचिंग दी थी। नेक्स्ट मैंने दिया है, एक साइड में स्पेलिंग्स लिखी हैं, नेक्स्ट साइड में भी स्पेलिंग्स लिखी हैं। स्पेलिंग को स्पेलिंग से मैच करना है। जैसे फर्स्ट लिखी है मैंने काउ, COW काउ। बच्चा यहाँ से पढ़ेगा COW काउ, फिर यहाँ पर फाइंड आउट करेगा। तो काउ की स्पेलिंग कहाँ लिखी है? इस साइड COW काउ। काउ को काउ से मैच करना है। हॉर्स। हॉर्स की स्पेलिंग कहाँ है? बच्चे ढूंढेंगे। हॉर्स, डॉग, बफेलो, hen, sheep and goat. COW cow, BUFFALO buffalo, HEN hen, CAT cat, DONKEY donkey, and last one is OX ox. Our next worksheet is rearrange the letters. ये लेटर्स दिए गए हैं, इनको रीअरेंज करना है। तो करके देखते हैं। फर्स्ट HORSE हॉर्स, COW काउ, CAMEL camel, DONKEY donkey. Next DUCK duck, SHEEP sheep, and next one is HEN hen. इस टाइप से आप बच्चों को रीअरेंज करने के लिए लेटर्स दे सकते हैं। इट इज़ ओरल क्वेश्चंस। ओरल क्वेश्चंस आप बच्चों को लर्न करा सकते हैं और उनको ये बार बार रिकॉल करा सकते हैं और उनसे पूछ सकते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें, आई ईट माइस, गेस माई नेम। काउ और कैट? आई ईट माइस। माइस कौन खाता है? कैट। आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज, आई एम कंसिडर्ड टू बी मैन्स बेस्ट एंड फेथफुल फ्रेंड, हु एम आई? आई एम कंसिडर्ड टू बी मैन्स बेस्ट एंड फेथफुल फ्रेंड। मैन का जो बेस्ट फ्रेंड है कौन होता है डोमेस्टिक एनिमल्स में? डॉग और बफेलो? डॉग। नेक्स्ट वन इज, आई प्रोवाइड एग्स टू यू, हु प्रोवाइड एग्स? शीप और hen? hen. I carry load on my back, donkey or cow? It is donkey.
तो ये था आज का वीडियो। आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर आपको कोई पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करें।